आवाज सुनी बाहर निकल आई। जाओ अंदर जाओ, खेलो जाओ। जय काफी दिनों से बुला रहा था ना विजी को नीचे, मैंने घर बनाया हुआ है नीचे। आज ना विजी देखने के लिए ना नीचे गई हुई थी कि बाकी इसने घर बनाया हुआ है, सिर्फ एक्टिंग कर रहा है, दिखावा कर रहा है। हमसे डर गई। हो जाओ, मैं जा रही हूँ अपने के पास। सही है भाई, सही है। विजी ना हमारे साथ रहना पसंद करती है, जैक के साथ नहीं रहना चाहती। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है। आज यार सुनने में आ रहा है कि बारिश होगी, गर्मी बहुत ज्यादा है, लेकिन दुआ हम यही कर रहे हैं कि अल्लाह करे कि आज बारिश हो जाए। इतना ज्यादा गर्मी आ गई ना, 10-12 दिन हो गए, शदीद गर्मी पड़ी हुई है।